जॉन डियर पेश करता है नए पावर प्रो ट्रैक्टर्स। जॉन डियर 5039D पावर प्रो अब 41 HP के साथ। जॉन डियर 5042D पावर प्रो अब 44 HP के साथ। जॉन डियर 5045D पावर प्रो अब 46 HP के साथ, जो देते हैं ज्यादा इंजन पावर, ज्यादा पुलिंग पावर और ज्यादा प्रोडक्टिविटी। जॉन डियर ट्रैक्टर के साथ है 5 साल की वारंटी का भरोसा। अब मिलेगा उम्मीद से ज्यादा।